अगर आप गूगल पर मिक्स किट लिख करके सर्च करते हो और ये पहले वाले वेबसाइट पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर 46,000 प्लस स्टॉक वीडियो मिलेगा, 1,000 प्लस स्टॉक म्यूजिक मिलेगा, 3,000 प्लस साउंड इफेक्ट मिलेगा, 851 टेम्पलेट मिलेगा। तो इसको जब चाहे यूज कर सकते हो, किसी भी वीडियो में यूज कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। किसी भी तरह का कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। अब ये वीडियो कहीं खो ना जाए, इसीलिए वीडियो को सेव कर लो। ऐसे ही यूजफुल वीडियो को देखने के लिए पेज को भी फॉलो कर लेना।